पिछले साल हमने एक ना कैलकुलेटेड एक्सपीरियंस किया। हमने 1.5 एकड़ जैंतर बाय किया था किसी और दोस्त से, फुल लगा हुआ बेहतरीन जैंतर था। तो हमने उसके अंदर दोस्तों बकरियां छोड़ी थी 100। दोस्तों 40 बकरियां अगर बड़ी हों तो वो तकरीबन 100 किलो लूसन डेली बेसिस पर खाएंगी, मतलब कि 2.5 मन लूसन वो डेली खुशक खाएंगी। आपके पास टोटल लूसन है 40 मन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निसार अहमद दूल। आप देख रहे हैं दूल गोट फार्म का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, पाकिस्तान में हर बंदा डॉक्टर है, हर बंदा इंजीनियर है, हर बंदा आलिम दीन है। जिस बंदे से जिस शोबे का मर्जी सवाल कर लें वो कहता है मैं इसमें एक्सपर्ट हूँ, उसी पर वो दलाइल देने शुरू कर देता है। बल्कि दलाइल नहीं देता, कहता भाई ये जो मेरी दलील है यही ख़त्मी फैसला है। हुआ दोस्तों को यूं है, चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी 30 बकरियां और 6 एकड़ ज़मीन वाली। वो फेसबुक पर माशाल्लाह तकरीबन 1 मिलियन के करीब चली गई। बहुत सारे दोस्तों ने नीचे मुख्तलिफ कमेंट किए, मगर जो एक कमेंट था ना वो बार बार रिपीट हो रहा है। उसकी वजह ये थी कि मैंने कहा था कि 1 एकड़ पर आप तकरीबन 15 बकरियां या मैक्सिमम 20 बकरियां पाल सकते हैं। मगर जो नीचे कमेंट है, दोस्तों ने कहा भाई कम अज़ कम 40 बकरियां पाली जा सकती हैं। किसी ने कहा भाई आप 50 बकरियां पाल सकते हैं। एक भाई ने तो कहा भाई 30 बकरियों के लिए 4 कनाल ज़मीन काफ़ी है, मतलब कि आप 1 एकड़ पर 60 बकरियां पाल सकते हैं। तो मैंने कहा भी आप दोस्तों के साथ ना एक न्यूट्रल तजज़िया करके 3-4 चारों का ना एक एक करके मैं तजज़िया आपके पास सामने पेश करता हूँ जो प्रैक्टिकल है, क्योंकि हम प्रैक्टिकल फार्मिंग की बात करते हैं। हमारे जो भाई बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं ना, तो उनमें से जो अक्सर दोस्त हैं उन्होंने सिर्फ यूट्यूब से बकरी फार्मिंग देखी होती है, प्रैक्टिकल नहीं की होती। मैंने 1000 बार आपको ये बात कही है कि अगर आपने बकरी फार्मिंग यूट्यूब से सीखनी है तो कम से कम उस बंदे से सीखें कि जो प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो अब दोस्तों डायरेक्ट आते हैं अपने तजज़िये की तरफ एक एक चारे के। सबसे पहले दोस्तों लेते हैं लूसन को, क्योंकि लूसन हर बंदे के माइंड में है। हर बंदा कहता है भाई लूसन लगाओ और बकरियां पालो, एक लूसन का लगा लो और इतनी बकरियां पाल लें। उसका मैं दोस्तों आपके साथ ना बिल्कुल जेन्युइन जो तजज़िया है ना आसान लफ्ज़ों में आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले लेते हैं कि अगर आप लूसन की खे बना लें खुशक करके, 1 एकड़ दोस्तों लूसन को अगर खुशक करें तो उसकी जो एवरेज आती है वो आती है तकरीबन 28 से 30 मन, जो आम लोगों का निकलता है। अगर वो बहुत अच्छा लूसन हो तो उसकी एवरेज आएगी तकरीबन 38 से 40 मन। यही कुछ लूसन की तकरीबन एवरेज रहती है। हम 30 नहीं लगाते, हम लगा लेते हैं लूसन की एवरेज दोस्तों 40 मन। अब भाई कह रहे हैं कि हमने 40 बकरियां 1 एकड़ पर पालनी है। दोस्तों 40 बकरियां अगर बड़ी हों तो वो तकरीबन 100 किलो लूसन डेली बेसिस पर खाएंगी, मतलब कि 2.5 मन लूसन वो डेली खुशक खाएंगी। आपके पास टोटल लूसन है 40 मन, अच्छी एवरेज वाला, लो मैन अच्छी एवरेज वाला लूसन आपके पास है 40 मन। आपकी बकरियां 2.5 मन लूसन खा गई एक दिन में, तो दोस्तों 16 दिन में वो लूसन ख़त्म कर देंगी। ये हो गया खुशक है। अगर हम बात करें सबज लूसन की, तो दोस्तों 4 बकरियां एक मरला लूसन डेली खा जाती हैं एवरेज के साथ, जो तजर्बा है। इसको भी अगर कैलकुलेट करें तो डेली ये 10 मरले लूसन 40 बकरियां खा जाती हैं, तो 16 से 17 दिन में ये भी काट के लूसन खा जाती हैं। मैंने मुकम्मल कैलकुलेशन की है, अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपको बताया। मगर आप 16 दिन ना लगाएं, आप दोस्तों लगा लें 20 दिन। अब आपने पूछना है किसी उस बंदे थे जो प्रैक्टिकल फार्मिंग कर रहा है, जो लूसन उगा रहा है और अपनी बकरियों को पा रहा है, उससे पूछना यह है कि लूसन का जो नया कट है वो कितने दिनों के बाद आता है। दोस्तों जिस बंदे ने बड़ा जोर लगाया हो उसका जो कट है वो 30 दिन में तैयार होता है, वरना नॉर्मल लोगों का तकरीबन 33 से 35 दिन लगा जाता है कट तैयार होते होते। और अगर आपने खुशक करना है तो 4 से 5 दिन का दोबारा फिर प्रोसेस है, मतलब कि आपके लगने हैं 40 दिन। मगर जो आपका लूसन है एकड़ का वो बकरियां खा गई हैं 20 दिनों में। अब आप देखें कि अगले 20 दिन आपने बकरियों को क्या डालना है। अब बात करते हैं दोस्तों जैंतर की। जैंतर भी बड़ा मशहूर चारा है बकरियों का, इस पर बकरियां बड़ी आसानी के साथ पाली जा सकती हैं। अगर दोस्तों आप जैंतर को काट कर अपनी बकरियों को डालें तो 40 बकरियां 10 मरले जैंतर आसानी के साथ
खा जाती हैं। ये है दोस्तों, अगर आप काट कर डालें तकरीबन 16 दिन वही बनते हैं, और अगर आप 4 दिन और एक्स्ट्रा कर लें तो 20 दिन में वो जो एकड़ है वो खा जाएंगी। मगर जो जैंतर का कट है वो भी तैयार होते होते तकरीबन 1 महीना ले जाता है। अगर आप 15 दिन या 10 दिन या 12 दिन के बाद दोबारा बकरियां उसके अंदर छोड़ दें तो वो 1 दिन के अंदर ही बकरियां सारा जैंतर खा जाएंगी। और काटने के काबल तो 10-15 दिन के बाद वो होने नहीं, वो कम से कम 1 महीना उसने ले जाना है। अगर आपने बकरियां छोड़नी है जैंतर के अंदर तो हम हर साल अंदर छोड़ते हैं, मगर पिछले साल हमने एक ना कैलकुलेटेड एक्सपीरियंस किया। हमने 1.5 एकड़ जैंतर बाय किया था किसी और दोस्त से, फुल लगा हुआ बेहतरीन जैंतर था। तो हमने उसके अंदर दोस्तों बकरियां छोड़ी थी 100, मैंने उसकी शायद वीडियो भी बनाई थी। चौथे दिन हमारी बकरी ने जैंतर मुकम्मल खा दिया था, मुकम्मल बिल्कुल। उसके बाद उन्हें रूटर मार दिया, जो पत्थर था साथ कोई भी नहीं रहा था, क्योंकि जब बकरियां अंदर छोड़ते हैं तो वो टहनियाँ नहीं खाती, वो सिर्फ पत्थर खाती हैं। तो वो 4-5 दिन में उन्होंने फारग कर दिया। और अगर हम 4 बकरियां 1.5 एकड़ में छोड़ें तो वो तकरीबन 10 से 12 दिनों में बिल्कुल मुकम्मल सफाया कर देंगी। अगर बकरियां अंदर छोड़ें तो 10 से 12 दिन, अगर काट काट डालें तो 16 से 20 दिन। लूसन की भी यही पोजीशन है दोस्तों, जैंतर की भी यही पोजीशन है। और अगर हम बात करें बरसन की, सेम पोजीशन है, सेम चारा है लूसन के अपना अंदाज पर ही। दोस्तों बात सारी जब समेटें, उसको इकट्ठा करें तो उसका एक ही मतलब बनता है। आप जो 2-3 मशहूर चारे हैं, जो चारा मर्जी दोस्तों लगा लें, अगर 40 बकरियों को काट कर डालें या उनको बीज उसके चारे के अंदर छोड़ दें, वो तकरीबन 16 से 20 दिन मैक्सिमम निकालेगी। मगर जो भी अपना होगा आपका चारा, उसका जो नया कट है वो आते हुए तैयार होते हुए उसकी खेप बनते हुए तकरीबन 35 से 40 दिन लग जाएंगे। मतलब कि 6 माह आपके पास चारा मौजूद होगा, 6 माह आप जाएंगे ड्राई पीरियड पर। अगर अब भी किसी बंदे की तसल्ली नहीं हुई, मैंने ये जो कैलकुलेशन की है ये लिखी भी हुई है और पिछले 5 साल का मेरा तजुर्बा है। अब आपने ऐसे करना है, अगर आपकी तसल्ली नहीं हुई तो आपने कॉल करनी है किसी उस बंदे को जो प्रैक्टिकल फार्मिंग कर रहा है, जिसने चारा उगाया है, जिसने उसके अंदर बकरियां छोड़ी हैं या अपना काट कर डाला है। आपने सिर्फ यूट्यूब के फिलासफर को कॉल नहीं करनी। और अगर सारी बातों के बावजूद आपने फिर 40 या 50 बकरियां 1 एकड़ पर रखनी है तो भाई एकड़ भी आपका है, बकरियां भी आपकी हैं, आप रखें। अगर आपका एक्सपीरियंस कामयाब हो जाता है, हमारा गलत साबित हो जाता है, तो हम अपनी बात को ऑन कर लेंगे, वापस ले लेंगे और आप वाली बात को मान लेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।